गाइज, वेलकम बैक। तो आप लोग देख ही रहे होंगे आई एम इन माई मास्क बिकॉज आई एम हेडिंग आउट। और मैं लास्ट टाइम भी इस जगह पे गई थी फॉर अ स्मॉल ट्रैक। और ये मेरे घर से मतलब जो भी बॉम्बे बेस्ड जो उनके लिए बहुत अच्छी जगह है। सो आई एम गोइंग देयर टुडे जस्ट फॉर यू गाइज बिकॉज बहुत लोगों ने मुझे बोला था कि जगह कहाँ है, यू शुड हैव ब्लॉग्ड इट। सो मैंने तो सोचा कि मैं आज जाती हूँ एंड आई ब्लॉग दिस प्लेस। सो अभी मेरी फ्रेंड मुझे आ रही है पिक करने के लिए, देन वील लीव एंड आई विल मीट यू गाइज देयर। बाय। तब से तुम नजर में आ रुके, हम तो हो गए समा धीरे धीरे खालमा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए समा धीरे धीरे खालमा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो उड़ गए उड़ गए उड़ गए। कुछ में